हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है इलेक्ट्रॉनिक्स इंडिया। मैं लोटोन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो। जो आप लोग देख सकते हैं, एलजी का 15 इंच का टीवी है मेरे पास। इस टीवी का प्रॉब्लम दिखाऊंगा, सॉल्यूशन करके दिखाऊंगा। तब तक मेरा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पर जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, इस टीवी का प्रॉब्लम दिखा देता हूँ। दोस्तों, मैं जब एसी को इन करता हूँ, इन करने के बाद जो हमारा पावर इंडिकेटर है वो तो जल जाता है। जलने के बाद हमारा टीवी पे जो पिक्चर आना चाहिए वो भी आ जाता है। लेकिन आने के बाद दोस्तों, जो हमारा टीवी पे पिक्चर के साथ हमारा साउंड होना चाहिए, वो वाला साउंड हमारा नहीं है। एक साइड से और जो साउंड आ रहा है दोस्तों, हमारा थोड़ा सा साउंड आ रहा है। जो मैं 100% बढ़ा देता हूँ तो हल्का सा साउंड है। एक साइड स्पीकर पे साउंड है और एक साइड पे साउंड नहीं है। और हमारा क्या होता है, जब टीवी पे साउंड नहीं होता, कभी कभी क्या होता है, दोनों साउंड बंद पड़ जाता है। दोस्तों, अभी तो मैं देख रहा हूँ मेरा एक साइड पे साउंड है, एक साइड पे साउंड नहीं है। कभी कभी क्या होता है, हमारा दोनों स्पीकर का साउंड ही बंद पड़ जाता है। दोस्तों, और एक चीज़ बता दूँ, जो मैं सेटअप बॉक्स का साउंड बढ़ाता हूँ तो ये जो साउंड होना चाहिए, हाई साउंड होना चाहिए, वो वाला हाई साउंड हमारा नहीं है। लो होके हमारा साउंड आ रहा है, एक साइड स्पीकर पे साउंड आ रहा है। इसका प्रॉब्लम आज दिखाऊंगा। तब तक मेरा वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों, हमारे टीवी पे साउंड बंद पड़ गया है और मैं टीवी को खोल लेता हूँ। खोलने के बाद ही पता चलेगा एक्चुअली इसका प्रॉब्लम क्या है। ठीक है, मेरा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। मैं टीवी को खोल लेता हूँ। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं मैं टीवी को ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद ये रहा हमारा पीसीबी, ये रहा हमारा सीआरटी ट्यूब, जो हमारा 15 इंच का ट्यूब है। और इस पीसीबी का प्रॉब्लम दोस्तों हमारा साउंड सेक्शन से है। जो हमारा साउंड सेक्शन का आईसी है, साउंड सेक्शन पे जो हमारा मेन आईसी से स्पीकर के लिए साउंड भेजता है, वो वाला प्रॉब्लम हो सकता है। और हमारा सिस्टम पे जो म्यूट सेक्शन होता है उस पर भी प्रॉब्लम हो सकता है। नहीं तो हमारा स्टैंड बाई सेक्शन से भी प्रॉब्लम हो सकता है, जो भी हो सकता है। लेकिन इसका प्रॉब्लम आज दिखाऊंगा कहाँ से प्रॉब्लम आया है। इसके लिए दोस्तों क्या करना पड़ेगा, मैं टीवी को पहले खोल चुका हूँ। खोलने के बाद ये रहा हमारा स्पीकर लाइन पे, मैं स्पीकर का वायर कनेक्ट कर चुका हूँ। कनेक्ट कर देने के बाद दोस्तों, इस वाला पॉइंट पे हमारा साउंड है। थोड़ा सा जो साउंड है वो इसको कभी कभी साउंड आ जाता है, कभी कभी नहीं आता है। और इस वाला जो आर वाला जो पॉइंट है, ये वाला आर वाला जो पॉइंट है, इस पर साउंड नहीं है। मतलब दोस्तों, थोड़ा सा साउंड एल पे आ रहा है, आर पे कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, मैं आर पे रख के ही मैं क्या करूँगा, टीवी को पावर इन कर देता हूँ। पावर इन कर देने के बाद मेरा सभी वोल्टेज सही है, इसीलिए मेरा टीवी चालू है। मतलब ये वाला जो हमारा 110 वोल्ट जो होता है वो भी सही है। और हमारा रेगुलेटर सिस्टम के लिए जो हमारा वोल्टेज होता है, एक तो होता है हमारा इस वाला पॉइंट पे, देखिए हमारा 10 वोल्ट। और एक पॉइंट होता है जो हमारा साउंड सिस्टम के लिए होता है, जो 15 वोल्ट आ रहा है, 15 वोल्ट आ रहा है। लेकिन फिर भी दोस्तों, मैं इस पे देखो हमारा टीवी में पिक्चर आ चुका है, लेकिन हमारा इस वाला पॉइंट पे जो थोड़ा सा साउंड था वो भी नहीं है। मतलब दोस्तों, हमारा साउंड सेक्शन काम नहीं कर रहा है। लेकिन दोस्तों, साउंड सेक्शन पे जो हमारा 15 वोल्ट आना चाहिए, इस वाला पॉइंट पे हमारा 15 वोल्ट आना चाहिए। जो ये जंपिंग दिया गया है, इस वाला पॉइंट पर हमारा 15 वोल्ट आना चाहिए, वो आ रहा है। मतलब हमारा साउंड सेक्शन पे जो वोल्टेज, पॉजिटिव नेगेटिव वोल्टेज आना चाहिए, वो वोल्टेज हमारा सही है। उसके बाद क्या होता है दोस्तों, एक चीज़ देखिए, ये वाला म्यूट सेक्शन पे मैं चेक करता हूँ। म्यूट सेक्शन से मिनिमम हमारा 5 वोल्ट तक होना चाहिए। देखिए दोस्तों, 3.5 आ रहा है। और एक सिस्टम में जो स्टैंड बाई जो लिखा आ रहा है दोस्तों, देखिए ये वाला स्टैंड बाई पॉइंट है। इस वाला पॉइंट पे हमारा 5 वोल्ट से एक रेजिस्टेंस भाया करके दिया गया है। जो 5 वोल्ट से तो हमारा 5 वोल्ट दिखा रहा है। लेकिन दोस्तों, जब मैं इस वाला स्टैंड बाई पॉइंट पे देता हूँ, देखिए हमारा 14.9 दिखा रहा है। मतलब 14.9, 15 वोल्ट तक दिखा रहा है। जो हमारा मेन वोल्टेज साउंड के लिए दिया गया है, जो साउंड के लिए वोल्टेज दिया गया है 15 वोल्ट, वही वोल्टेज हमारा स्टैंड बाई पे आ रहा है। ये स्टैंड बाई पे हमारा मिनिमम 2 से 3 वोल्ट होना चाहिए, नहीं तो हमारा साउंड सिस्टम सही तरीके से नहीं काम करेगा। जो हमारा साउंड का जो साउंड जो ज़्यादा होना चाहिए वो भी नहीं होगा,
और हमारा साउंड क्लियर नहीं होगा। इस वाला पॉइंट पे हमारा 2 से 3 वोल्ट होना चाहिए, उस पे हमारा 15 वोल्ट तक आ रहा है। इसीलिए दोस्तों क्या करूँगा, ये वाला जो रेजिस्टेंस है पहले चेक करना पड़ेगा। कभी कभी क्या होता है, ये वाला रेजिस्टेंस काट जाता है तो हमारा साउंड सेक्शन का जो मेन वोल्टेज वो आउट हो जाता है और इस पे कनेक्ट नहीं होता है। और कभी कभी हमारा आईसी शॉर्टेज हो जाएगा तो ये वाला वोल्टेज ज़्यादा हो जाएगा। और ये म्यूट सेक्शन का जो वोल्टेज है देखिए हमारा 3.5 दिखा रहा है, कभी ये 5 वोल्ट तक होना चाहिए। इसीलिए दोस्तों क्या करना है, ये वाला जो साउंड आईसी है, साउंड आईसी अंदर से शॉर्टेज हो गया है, इसीलिए इस वाला प्रॉब्लम दिखा रहा है। क्या करूँगा, इस वाला आईसी को ओपन कर लूँगा, ओपन करके नया वाला एक आईसी लगाऊँगा। नया वाला आईसी लगा के इस वाला जो दोनों वोल्टेज है वोल्टेज को चेक करूँगा, तो पता चल जाएगा हमारा जो सिस्टम का प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हुआ कि नहीं। ठीक है दोस्तों, आईसी को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों मैंने जो साउंड आईसी को बारे में बता रहा था उसको मैंने ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद ये रहा हमारा साउंड आईसी। जो साउंड आईसी का नंबर आप लोग देख सकते हैं TTA 7297SA, ये वाला साउंड आईसी था मेरा। ये साउंड आईसी के बदले में मैं और एक साउंड आईसी लगाऊंगा। दोस्तों देखिए ये वाला हमारा साउंड आईसी मैंने निकाल के रखा हूँ, जो TTA 7297SA, यही सेम आईसी है। और सेम आईसी, इस वाला आईसी हमारा ख़राब हो चुका है, इसको चेंज करके मैं इस वाला आईसी को लगा लूँगा। लगाने से पता चल जाएगा हमारा जो प्रॉब्लम था, जो कभी कभी साउंड आता है जो एक स्पीकर पे और हमारा और एक स्पीकर पे कुछ भी साउंड नहीं आ रहा था, वो वाला प्रॉब्लम भी सॉल्व होना चाहिए। और जो हमारा टीवी पे 100 साउंड देना पड़ता है थोड़ा साउंड के लिए, लेकिन दोस्तों 100 साउंड देना नहीं पड़ेगा। जो हमारा साउंड सेक्शन सही रहेगा तो थोड़ा सा साउंड पे ही हमारा स्पीकर पे साउंड आ जाएगा। ये रिमोट पे जो साउंड बढ़ाते हैं उस पर बता रहा हूँ। और इसको लगाने के बाद मैं क्या करूँगा, इसको सोल्डरिंग कर लेंगे। दोस्तों मैंने इस वाला आईसी को चेंज करके नया वाला आईसी लगा चुका हूँ और लगाने के बाद सोल्डरिंग भी कर चुका हूँ। करने के बाद दोस्तों जो हमारा वोल्टेज का प्रॉब्लम था वो देखेंगे। उसके पहले मैं पावर को इन कर लेता हूँ। पावर इन करने के बाद मैं टीवी को चालू कर चुका हूँ और चालू कर देने के बाद मेरा टीवी पे जो साउंड का प्रॉब्लम था वो वाला प्रॉब्लम के लिए देखेंगे हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। उसके लिए दोस्तों मेरा टीवी पे जो इस वाला पॉइंट पे, इस वाला म्यूट सेक्शन पे देखिए जो हमारा 3.5 आ रहा था, देखिए हमारा 5 वोल्ट तक आ चुका है। और जो हमारा इस वाला पॉइंट पे हमारा जो स्टैंड बाई पिन पे हमारा 5 वोल्ट से एक रेजिस्टेंस लगा के इस वाला पॉइंट पे हमारा 5 वोल्ट जो 2.3 वोल्ट तक होना चाहिए, 2.5 वोल्ट तक होना चाहिए। उस पॉइंट पे हमारा 14 वोल्ट जो हमारा मेन वोल्टेज आ रहा था वही वोल्टेज इस वाला पॉइंट पे दिखा रहा था। उस वाला पॉइंट पे देखिए हमारा 2.4 वोल्ट आ रहा है। मतलब दोस्तों हमारा साउंड सिस्टम सही हो गया है। उसके बाद दोस्तों क्या करूँगा, मेरा जो सेटअप बॉक्स का साउंड है वो थोड़ा सा बढ़ा दूँगा। देखिए दोस्तों हमारा आप लोग सुन सकते हैं मेरा साउंड सही हो गया है। मैं टीवी को आगे से घुमा के आप लोगों को अच्छी तरह से बता देता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को पावर दे चुका हूँ। पावर देने के बाद हमारा टीवी पे पिक्चर आ चुका है। आप लोग सुन सकते हैं हमारा दोनों स्पीकर ही बाज रहा है। और हमारा जो साउंड था दोस्तों देखिए हमारा टीवी पे जो 100% साउंड था उसको कमा दूंगा। नहीं कबड्डी खेलेगा था। सर मिनिस्ट्री चला गया, पैसा चला गया। दोस्तों देखिए अभी तक हमारा साउंड है। जो दोनों स्पीकर का साउंड का प्रॉब्लम था वो भी सॉल्व हो चुका है। जो हमारा 100% देने के बाद थोड़ा सा साउंड आता था वो वाला प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुका है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो हमारा जो साउंड आईसी होता है, साउंड आईसी हमारा अंदर से शॉर्टेज होने के कारण ही इस वाला प्रॉब्लम आया था। इसीलिए दोस्तों हमारा टीवी पे कभी कभी एक स्पीकर बाजता था, एक स्पीकर नहीं बाजता था और हमारा थोड़ा सा साउंड था। और मैं जब आईसी को चेंज कर दिया तो दोनों स्पीकर ही बज रहा है और हमारा जो साउंड थोड़ा सा साउंड आ रहा था वो साउंड हमारा पूरा हो गया है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना।
जब भी मैं नया नया वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।